ऐसा क्या है कांगो जंगल में जो लोग जाने से भी डरते हैं? कांगो जंगल दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा खतरनाक जंगल है। ये जंगल इतना बड़ा है कि उसके अंदर यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश समा सकते हैं। इसका एरिया 37 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इस जंगल में 10,000 से ज्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती है। ये जंगल साइज में जितना बड़ा है उतना डरावना भी है, क्योंकि यहाँ 5,000 प्रकार की स्तनधारी और 1,000 प्रकार के डरावने पंछी और 300 प्रकार की अजीबोगरीब प्रजाति पाई जाती है। यहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं कि आप इसके बारे में सोच भी नहीं सकते। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को फॉलो कीजिए।